ये 3 किचन के गैजेट्स देखो आप भी बोलोगे। मेरे को जाना पड़ेगा। नंबर 1, सिलिकॉन पॉट होल्डर। अगर चूल्हे से बर्तन उतारते समय आपके हाथ जल जाते हैं तो ये पॉट होल्डर लीजिए। इसे हाथ में पहनकर गर्म से गर्म बर्तन को हाथ से पकड़कर उतार सकते हैं, वो भी बिना हाथ जलाए। नंबर 2, ऑयल बरस बोतल। इस बोतल में ऑयल डाल के इस बरस से ऑयल निकाल के अंडर फ्राइम मछली फ्राइम चिकन फ्राइम एकदम अच्छे से इस बरस से तेल लगा लगा के कर सकते हैं। नंबर 3, एग होल्डर। अगर आपके घर में सब्जी की तरह अंडर भी आते हैं तो इस होल्डर को लीजिए। इसमें अंडर को एकदम अच्छे से सजा के रख सकते हैं, जिसमें अंडर फूटने का डर नहीं